Assalamualaikum, मैं आपकी होस्ट इरा मोमिल और आप देख रहे हैं इनसाइड ब्लॉग्स आज की वीडियो में हम बात करेंगे मलाइशे के वजीर जनाब अनवर इब्राहिम के पाकिस्तान के हालिया सरकारी दौरे की इंजा एम के थ्री मिजाइल की डील पर भी बात होगी दरअसल ये दौरा मुस्तकबिल की पेशबंदी है और इस दौरे के मल्टी डायमेंशनल मकासद हैं ये दौरा न सिर्फ दोनों मुल्कों के दरमियान तजारती और दिफाई तल्लु तक महदूद है बल्कि तुर्की बांग्लादेश और अवामी जमहूरियत चीन से ताल्लक़ात और ताउन की राहें हमवार की जा रही हैं आए इन तमाम पहलुओं का तफसीली जायजा लेते हैं इस दौरे को दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ते हुए तजारती और दिफाई ताल्लुक की एक बड़ी पेशफफ्त कहा जा रहा है इस मौका पर वज़ी आजम जनाब अनवर इब्राहिम ने पाकिस्तान को गेट वे करार दिया खास तौर पर उन मलाइशियन कंपनियों के लिए जो मगरब से तजारत में दिलचस्पी रखती हैं यह बयान वाकई बहुत खास था क्योंकि ये पाकिस्तान के लिए एक बड़े मौके का इशारा है मलाइशिया ने पाकिस्तान के तैयार करदा एनजा मेजाइल सिस्टम का एक और बड़ा ऑर्डर दिया है जी हाँ एंज़ा मेजाइल सिस्टम जो मलाइशिया पहले ही इस्तेमाल कर रहा है इस दफा उन्होंने इसका अपग्रेड विजन एंज़ा एम के थ्री खरीदा है एंज़ा का रिसर्च लिबॉर्ट्रीज पाकिस्तान ने तैयार किए हैं ये एक सॉलिड फ्यूल जमीन से फिजा में मार करने वाले गाइडेड मिजाइलों की एक सीरीज है जिसमें एनजा एम के वन टू और थ्री वेरिएंट शामिल हैं इस मिसाइल को इंडियन मिग ट्वेंटी एम आई 17 को मारने का एजाज हासिल है 2008 में कंडक्ट की गई एक्सरसाइज ने एनजा एम के टू को ड्रोन मार गिराने के लिए मौजू साबित किया 600 मीटर फीस सेकेंड की रफ्तार और डुअल बैंड इन होमिंग सीकर से लैस यह मिसाइल 5,000 मीटर तक हदफ को निशाना बना सकता है आई एस पी आर के मुताबिक दोनों ममालिक ने दो तरफा स्ट्रेटेजिक मफाद इलाकाई सलामती और दि पर बातचीत की यह एक बड़ी शाकत की पेशबंदी है जिसके दूर नतज निकलेंगे जियो स्ट्रेटजिक लिहाज से अहम मुल्क है जिसके पास दुनिया की सबसे मसरूफ बहरी तजारती रास्तों की मलकियत है मलाइिया बांग्लादेश के इंतहाई करीब है इनके समंदरी मफादात एक दूसरे से जुड़े हैं जो दोनों को फितरी इतहादी बनाते हैं पाकिस्तान और बांग्लादेश के तल्लु में बेहतरी आई है जिसे मलाइया की शरकत दारी एक मजबूत इतिहाद में बदल देगी तीनों ममालिक मरबूत निज़ाम से मुंसलिक होकर एक इंतहाई अहम और स्ट्रेटेजिक ब्लॉक तश्कल दे सकते हैं नाजरीन दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान मलाइशिया और बंग्लादेश के दरमियान बढ़ते ताल्लुक सिर्फ तजारती या दिफाई शरकत दारी तक महदूद नहीं बल्कि इन ताल्लुक का एक और अहम पहलू है दोस्तों दिलचस्प बात यह है कि भारत इस एतिहाद से खौफ जदा है क्योंकि उसको अपनी बालादस्ती के ख्वाब चकनाचूर होते दिखाई दे रहे हैं जो कि वैसे भी ना अमल थे। भारत पाकिस्तान या मलेशिया से मुकाबले की हैसियत भी नहीं रखता बालादस्ती तो बहुत दूर की बात है बात यही ख़त्म नहीं हो जाती बल्कि इसमें एक और अहम पेशकश का जायजा लेना भी जरूरी है जी हाँ हमारा ब्रदर मुल्क तुर्की जिसके जिसकी मलाइशिया और पाकिस्तान के साथ गहरे मरासम और बड़े पैमाने पर शराकत दारी पहले से मौजूद है बांग्लादेश के साथ भी तुर्की के ताल्लुक पहले से कहीं ज्यादा खुशगवार हैं बहिर अरब के समंदरी हदूद तुर्की के लिए इंतहाई अहम है और तुर्की की जबूती में नेवल बेस इस खत्म में इसकी दिलचस्पी का सबूत है ये तमाम पेश पाकिस्तान को एक मजबूत दिफाई और तजारती हब बना सकती हैं जो मशरक और मगरब का सबसे अहम मरकज साबित होगा नाजरीन अगरचे वीडियो थोड़ी तवील हो रही है लेकिन इस दौरे का एक इंतहाई अहम पहलू अभी बाकी है उसका भी एक मुख्तसर सा जायजा ले लेते हैं मलाइशिया और चीन के दरमियान ताल्लुक पेचीदा नोयत के हैं दोनों मुल्क गहरे तजारती शकत दार भी हैं और साउथ चाइना सी में शख्लाफ भी रखते हैं अगरचे दो हजार चौबीस में दोनों ममालिक के दरमियान तल्लु में काफी बेहतरी आई है लेकिन बात दिफाई शोबों में ताउन तक नहीं भर सकी क्या पाकिस्तान इस जमन में अपना रोल अदा कर सकता है माजी में पाकिस्तान ने चीन के साथ कई के ममालिक्लुक इस्तवार करने या पहले से मौजूद ताल्लुक को मजबूत करने में अपना हिस्सा डाला है जिसकी कई मिसालें मौजूद हैं अमेरिका सऊदी अरब और सबसे आखिरी तुर्की और आजरबाईजान अगर पाकिस्तान मलेशिया और चीन के दरमियान अतमाद बहाल करने में कामयाब हो जाए तो फिर दिफा सन्नत में बहुत वसी के इम्कान मौजूद हैं उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी ऐसी मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें शुक्रिया